Good morning students. Open your English reading book. Find out your book page number 32. तो आज हम करेंगे साउंड ऑफ यू बी अब से कौन कौन से वर्ड बनते हैं। CUB कब, कब मीन्स ये शेर का बच्चा होता है। TUB टब मीन टब होता है। RUB रब, रब मीन रगड़ना। HUB हब, हब होता है पहिए की नाभि। PUB पब, पब मीन होता है सराय। BUN बन, बन मीन पाव रोटी। FUN फन, फन मीन मस्ती करना। GUN गन, गन मीन बंदूक। RUN रन, रन मीन्स दौड़ना। SUN सन, सन मीन्स सूरज। NUN नन, नन एक तेजस्विनी होती है योगिन। SPUN स्पन, स्पन मीन्स काता या काटना। BUG बग, बग मीन होता है दोष। DUG डग, डग मीन खोदा। HUG हग, हग मीन गले मिलना। JUG जग, जग मीन्स जग। RUG रग, रग मीन गलीचा। MUG मग, मग मीन्स मग। A pup is in the tub. A pup, pup क्या है ये एक कुत्ते का पिल्ला है। कहाँ है ये, टब में है। द पप हैज ए बन, पप के पास क्या है एक बन है या पाव रोटी है। इट मीट्स द नन, ये क्या है एक नन से योगिन से मिलता है ये। तो बेटा आज के लिए इतना ही। थैंक्स एंड हैव ए नाइस डे।